हेलो गाइस, तो आज है डे 3 ऑफ नवरात्रि भोग आइडिया। आज हम बनाने जा रहे हैं मखाने की खीर। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर घी में मखाने को भून लिया है, फिर उसमें हमने दूध डाला है धीरे धीरे करके। देन चीनी ऐड करिए स्वाद अनुसार और इसे भी चलाते रहिए जब तक उबाल ना जाए। उबाल आने के बाद हम इसमें कस्टर्ड पाउडर का घोल ऐड करेंगे, जिसको हमने पहले प्रिपेयर कर लिया था। कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है ताकि लगे ना। और जब ये गाढ़ी हो जाए मतलब ये खीर बन चुकी है।